अरे भैया भैया रोकिए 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 गाड़ी जल्दी से, देखो भैया के पैसे गिर गए हैं। अरे भैया इधर सुनो ना। हाँ बाबू बोलो क्या हुआ? ये लो आपके पैसे। अरे मेरे पैसे? अरे वाह बाबू तुमने तो बहुत अच्छा काम किया जो मेरे पैसे आज बचा दिए, वरना कोई और उठा के ले जाता तो मुझे पता भी नहीं चलता। अच्छा कहाँ जा रहे हो? लाओ बैग में देखता हूँ तुम्हारे पास खाने के लिए क्या है। अरे भैया खाने के लिए ज्यादा कुछ नहीं, हम लोग बहुत गरीब है। अरे टिंकू बेटा क्या कर रहा है? भैया बैग ले लिए है भैया, देखो ना क्या करने वाले हैं पता नहीं। बच्चे के बैग में तो ज्यादा कुछ खाने के लिए भी नहीं है। चलो जल्दी से मैं इसकी कुछ मदद कर देता हूँ, 500 रुपए इसके बैग में डाल देता हूँ, आराम से बच्चा कुछ खरीद के खा सकता है। अरे टिंकू बेटा ये लो बैग अपना, इसमें हम खाने के लिए भी कुछ सामान डाल दिया, आराम से खाना और अच्छे से पढ़ाई करना। वैसे हम जिंदा हैं तो गरीबों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हम तुम जैसे गरीबों की मदद करेंगे। और ये लो एक बड़ा वाला तरबूज, इसे जाते जाते रास्ते में ही खा लेना। दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कर देना, बेचारा कितना धूप में पढ़ने के लिए जा रहा है।